गुड मॉर्निंग एवरीबडी, लेट अस लुक एट दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन फ्रॉम 2023 प्रीलिम्स पेपर। इट सेज अबाउट द एसेंस ऑफ ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। दिस पर्टिकुलर थिंग हैज बीन मेंशन्ड इन द लक्ष्मीकांत बुक अंडर द स्कोप ऑफ जुडिशियल रिव्यू टॉपिक। जस्ट गो एंड हैव अ लुक। दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट इज एज इट इज रिपीटेड फ्रॉम द 2021 प्रीलिम्स PYQ। द कंप्लीट एसेंस ऑफ द स्टेटमेंट इज सेम। दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट इज गिवन इन द मंथली मैगजीन्स दैट आई एम मेकिंग यू डू। Then this particular question, whereby it asks the purpose of the constitution, has been asked repeatedly nearly half a dozen times by UPSC. So it is directly from the PYQs. Then if you move ahead to this particular question, the First Amendment and the Ninth Amendment, the First Amendment under the Ninth Schedule has been asked by UPSC in 2003, 2018, 2019 and now again in 2023. Completely same question. जेएल नेहरू के नीचे कौन सा अमेंडमेंट हुआ था, इनमें से कौन सा अमेंडमेंट फर्स्ट अमेंडमेंट में हुआ था, कौन सा स्केड्यूल ऐड हुआ था, सेम थिंग अगेन एंड अगेन एंड अगेन। दिस इज अ मेजर अमेंडमेंट, दिस इज अ रिपीटेड थीम, दिस इज गिवन इन लक्ष्मीकांत एज इट इज ऑल्सो PYQ। देन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन कैन जस्ट बी सॉल्व बाई लुकिंग एट द इंडेक्स ऑफ लक्ष्मीकांत। देन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन वेयर बाई दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट इज अबाउट आर्टिकल 71 and sub parts of it, and similarly the given statements are about article 71 is given word by word in Lakshmikant, word by word, ek ek line aise di gayi hai ki aap utha ke apna answer solve kar sakte hain। article 71-4 and article 71-2 if I'm not wrong, correct। So if you come here, then finance bill and money bill is a major theme that UPSC continuously asks. This question can be solved as it is from Lakshmikant. Money bill was asked in 2018 or 2019. As it is, a question was given, which of these following statements are correct regarding money bill? So again, as it is, it can be solved from Lakshmikant. What do I want to tell you? That Lakshmikant, PYQs, a bit of current affairs that I'm making you read from monthly magazine is more than enough to solve every question in the prelims examination coming from polity. But now comes the major thing. How to read and remember this entire Lakshmikant, how to prepare this entire polity, what all should we do, how to do the PYQs, kab karna hai, kaise karna hai. Good morning everybody, this is Satyam Jain and I welcome you to the 5th Prelims Masterclass on Polity. In this particular video, we will be dealing with the entire preparation around polity. Just give me the next 15 minutes, 20 minutes, whatever the size of the video is going to be, and you will be scoring very, very, very high marks in your prelims polity paper. All right. Everything that is associated with this particular video, the PDFs and everything, will be provided on the Understand UPSC Telegram channel. So do join it. This is the link, and the link is also given in the description and in the pinned comment. Have a look, join it. Okay. So let us start with seeing a bit of the PYQ analysis. In the previous years, in 2018, 19, 20, 21, 22, 23, respectively, these many questions have come in from the polity section. Alright, roughly ye number of questions hain. So what we can infer from here is ki minimum 15 questions to aane hi hain. You'll get a minimum of 15 questions. 15, 16, 17, 18 also maybe, but 15, 16 questions to aane hi hain. That means that polity forms 30 to 32 marks of your prelims prep. Anybody who is even at the most basic level should target a minimum, this is the minimum target of 25 to 26 marks. Minimum target hai ye. Polity mein, aap vishwas nahi karoge, logo ke 30 mein se 30 aate hain. This is actually something. And now think of it. Now look at it in a certain perspective. When your cutoff is going 90, how big a deal is 30 score? One third clear ho gaya bhai, aapka examination sirf polity padhne se. समझ रहे हो? तो डोंट लुक एट इट एज 15% ऑफ योर पेपर, लुक एट इट एज 33% ऑफ योर कट ऑफ. दिस हाउ इंपॉर्टेंट पॉलिटी इज. ठीक है, तो ध्यान से सुनो आगे. अब देन व्हेन यू कम टू दिस पर्टिकुलर थिंग, यू कैन हैव अ लुक एट इट. हाउएवर आई डोंट थिंक दैट इज दैट इंपॉर्टेंट कि किस पर्टिकुलर सेक्शन से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं. मैं इसको बहुत डिटेल में बताऊंगा आगे इसी वीडियो में. आई टेल इट अबाउट इट इन मोर डिटेल व्हेन आई विल बी टॉकिंग अबाउट द हाईएस्ट यील्डिंग एरियाज. So this particular video will cover a lot of things. It will cover the highest yielding areas. It will cover the important chapters. It will cover everything. Subtopics bhi dunga. Dekhte jao, just sunte jao. All right. So now look at, let us look at sources. So see, ho kya gaya hai? The thing that is happening is that a lot of hype is being created around polity because it is very easy to sell courses on the name of polity. Kyunki polity important hai. So a lot of hype is being created on the name of polity. Let us declutter this every garbage that is going around. इसको declutter करते हैं. Let us cut the clutter. है ना?
हाइप नहीं होप क्रिएट करते हैं. लेट्स नॉट क्रिएट हाइप, लेट्स क्रिएट होप, द ट्रू होप. ओके, सो लेट अस हैव अ लुक एट इट. व्हाट आर द सोर्सेज रिक्वायर्ड? भाई सिंपल सीधी सी बात है, इंडियन पॉलिटी, एम लक्ष्मीकांत. आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, कोई डी डी बासु, कोई ये, कोई वो, कोई फलाने की बुक, धमाके की बुक, कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है, किसी का कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं है. अगर आप मेहनत कर सकते हो, लक्ष्मीकांत पढ़ सकते हो, जो मैं इस वीडियो में बताऊंगा फॉलो कर सकते हो. इफ यू कैन डू दीज थिंग्स, यू डोंट नीड एनीथिंग एल्स, यू डोंट नीड एनी क्रैश कोर्सेज, एनी, वो ऑलरेडी क्रैश्ड हैं, है ना, दे आर क्रैश्ड, तो वो सब की जरूरत नहीं है. आई वॉज स्टडी सिंग अ वेरी मेजर टीचर ऑफ लाइक इंडियन पॉलिटी, वेरी मेजर, वेरी नेम्ड, लॉन्च द क्रैश कोर्स फॉर प्रीलिम्स. उनकी एक्सपर्टीज ये थी कि वो एनालिटिकल पढ़ाते थे, अब वो प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स पढ़ा रहे हैं. सो दिस इज वॉट इज हैपनिंग इन द मार्केट. प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स विल एंटायरली क्रैश योर प्रिपरेशन. आपको जरूरत ही नहीं है उसकी, आप चुपचाप बैठ के अपने लक्ष्मीकांत पढ़ो, जो इस वीडियो में कह रहा हूँ फॉलो करो. ऑल राइट, इंडियन पॉलिटी, एम लक्ष्मीकांत, देन एन सी आर टीज हैं ये दो 11th क्लास की. इनके ये एन सी आर टीज नहीं पढ़नी है, बिकॉज दैट इज लाइक वेरी ह्यूज अ वर्क एंड नॉट दैट ROI गुड नहीं है उसका, अच्छा नहीं है उसका. सो वॉट वी विल डू इज वी विल गिव टेस्ट बेस्ड ऑन दीज NCRTs, एक टेस्ट इसके बेसिस पे, एक टेस्ट इसके बेसिस पे, 100 क्वेश्चंस के आसपास इसके, 100 क्वेश्चंस के आसपास इसके, एंड यू आर डन. ये करो, जैसे आगे सिखाऊंगा कि मॉक के नोट्स कैसे बनाते हैं, वैसे नोट्स बना लेना. यू आर डन, यू आर डन. ठीक है, कहाँ मिलेंगे ये टेस्ट्स? हाँ जी, करो आंसर करेक्ट. अंडरस्टैंड UPSC टेलीग्राम चैनल. ऑल राइट, कब मिलेंगे? जब YPLP का प्लान स्टार्ट होगा 25th December, तब मिल जाएंगे आपको. समझ आ गया? चलिए नेक्स्ट, PYQs. नाउ देर आर 300 to 350 PYQs विच आर इंपॉर्टेंट ओवरऑल. सो इफ वी डू अ डेली ऑफ 50 PYQs, यू विल बी एबल टू डू दैट इन द 6-7 डेज दट आर कमिंग. सो वॉट आई हैव गिवन यू इन द प्लान इज 25, 26, 27 एक स्लॉट, देन 28 को टेस्ट, देन 29, 30, 31 का एक स्लॉट, देन एक को टेस्ट, देन दो को बैकलॉग. सो इफ यू विल टेक इट कम्प्लीटली, इट इज समवेयर अराउंड 8 डेज, राइट? सो ये 8 दिन में आपको सब कुछ कंप्लीट करा दूंगा मैं, पूरा पॉलिटी हो जाएगा. जैसे कह रहा हूँ करते जाना, बात समझ आई? वी विल डू नियरली 50 PYQs डेली, आई विल प्रोवाइड देम टू यू ऑन द अंडरस्टैंड UPSC टेलीग्राम चैनल ऑब्वियसली. देन सर्टेन मॉक्स एंड MCQs, ये मैं आपको बता ही रहा हूँ अभी. 3 दिन के स्लॉट के बाद एक मॉक, 3 दिन के स्लॉट के बाद एक मॉक, NCERT बेस्ड टेस्ट एंड PYQs. ये मिला के आपके लगभग लगभग कितने क्वेश्चन हो जाएंगे? नियरली 350 PYQs हो गए, 200, तो नियरली 750 हो गया. सो 750 क्वेश्चन तो अभी करा दूंगा मैं आपको, बाकी नेक्स्ट राउंड में कराऊंगा. सो मोर देन 1000 क्वेश्चन पॉलिटी पे कर लोगे, कहाँ से क्वेश्चन आएगा फिर? क्यों नहीं सॉल्व होएगा, बिल्कुल सॉल्व होएगा, टेंशन मत लो. कहाँ मिलेंगे ये सब? अंडरस्टैंड UPSC टेलीग्राम चैनल. बात समझ में आ गई? चलिए, नाउ कम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. सो पीपल ओपन, यू विल ओपन फाइंड पीपल सेइंग यार लक्ष्मीकांत के ना नोट्स ही बना लेते, लक्ष्मीकांत तो खुद नोट्स फॉर्मेट में है. ठीक है, बकवास बात है, आपको नहीं करना. ये जो बोल रहे उसको बोलने दो, ये सब फालतू के चीज़ें शुरू हो गई हैं. मैंने 40 बार लक्ष्मीकांत रिवाइज कर दी थी, किसने बोल दिया था, वो एक रैंडम टॉपर ने. डोंट थिंक अबाउट इट, है ना. वो 40 बार कुछ नहीं है, वो नोट्स बना लेते हैं, नोट्स को बार बार देखते रहते हैं, ये तरीका है. समझ लो नोट्स कैसे बनाने हैं, वेरी इंपॉर्टेंट. शॉर्ट नोट्स ऑफ लक्ष्मीकांत नीड्स टू बी मेड, बट ओनली ऑफ द हाइल्डिंग एरियाज. हाइल्डिंग एरियाज में बताऊंगा क्या है, उनके शॉर्ट नोट्स आपको कन्वर्ट करने हैं, खुद से किसी दूसरे के लेके मत बैठ जाना, कुछ फ़ायदा नहीं होगा. मेहनत कर लो, नहीं तो छोड़ दो प्रिपरेशन, अगर मेहनत नहीं कर सकते तो. बात समझ में आ गई? सिंपल सी है, कोई मक्खन लगा के नहीं है. नाउ लेट अस हैव अ लुक कि किस तरीके से नोट्स बनाए जाते हैं. ठीक है, समझा दूं? चलो लेट्स हैव अ लुक. सो दिस इज अ पर्टिकुलर थिंग, दिस इज द सेंटर स्टेट रिलेशंस. ठीक है, सेंटर स्टेट रिलेशंस को हम 3 हिस्सों में तोड़ सकते हैं, लेजिस्लेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव एंड फाइनेंशियल. ओके, नाउ क्वेश्चन यहीं से आता है, बार बार रिपीट हो गया, क्वेश्चन यहीं से आता है. इसका कोई एक आर्टिकल उठा लेंगे और वहीं से क्वेश्चन पूछता है. अगेन एंड अगेन यू विल सी दिस, अगेन एंड अगेन. ठीक है, तो जैसे 2019 में फाइनेंशियल रिलेशन से क्वेश्चन आया था, फिर किसी एक साल लेजिस्लेटिव से आया था कि भाई ये अगर सेंटर का पैसा बचा हुआ है तो कैन यू इम्पोज टैक्स और नॉट, कैन यू बोरो फ्रॉम इंटरनेशनल फंड्स और नॉट. ऑल ऑफ दिस इज कवर्ड वेयर, ऑल ऑफ दिस इज कवर्ड इन दिस पर्टिकुलर नोट. तो आपको नोट्स ऐसे बनाने की सिर्फ आपको समझ में आए. देखो, लेजिस्लेटिव रिलेशंस, टेरिटोरियल एक्सटेंट कितना है, सेंटर का पूरे इंडिया पे, स्टेट का सिर्फ स्टेट पे. पार्लियामेंट एक्स्ट्रा टेरिटोरियल लेजिस्लेशन भी बना सकता है जो कि एप्लीकेबल होगा इंडियन सिटीजन्स के लिए, और उनकी प्रॉपर्टी इन अदर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. UPSC ने ऑलरेडी पूछ चुका है रेस्ट्रिक्शंस क्या है. तो ऐसे करके आई पोस्ट दिस. ठीक है, आई पोस्ट दिस, आज ही पोस्ट कर दूंगा, आज रात तक देख लेना. जब भी पढ़ोगे अपने नोट्स बनाओ. ठीक है, एक बार अपने नोट्स कन्वर्ट कर लिया, ये बस दिस इज इट. इतने में सेंटर स्टेट रिलेशंस डन है, सेंटर स्टेट रिलेशंस खत्म. इसके बाद कोई टेंशन ही नहीं है. ये देखो, इमरजेंसी, हर साल हर दूसरे साल एक क्वेश्चन आता है इमरजेंसी से, एक बार नोट्स बना के छोड़ लो एक दो पेजेस में,
ठीक है, ये एक पेज और ये दो पेज, एंड इमरजेंसीज डन, बस ये भी आज पोस्ट कर दूंगा, देख लो एक बार। हर छोटे छोटे चीज़ से क्वेश्चन बनता है, जैसे ये है 1/10 टू स्पीकर और प्रेसिडेंट, स्पेशल मेजोरिटी प्रोविजन कब आया था, कौन से अमेंडमेंट में आया था, ठीक है, ये अमेंडमेंट से क्वेश्चन पूछता रहता है यूपीएससी 42nd 44th, सो यू हैव टू डू इट। सिमिलरली प्रेसिडेंट रूल, यहाँ से तो कितने बार क्वेश्चन आता है, आर्टिकल 19 उठा के देख दे देगा दे देगा, बोलेगा कि ये हटता है कि नहीं हटता है, एप्लीकेबल है कि नहीं है, किसके पास पावर जाती है। सो अंडरस्टैंड दिस थिंग, व्हाई इज नॉट मेकिंग इंपॉर्टेंट, बिकॉज यू कैन नॉट डू एवरीथिंग, यू कैन नॉट प्रिपेयर एंड रिवाइज एंटायर बुक अगेन एंड अगेन, एक दिन पहले आप नहीं रिवाइज कर पाओगे पूरी बुक। सिमिलरली सुप्रीम कोर्ट, जुडिशरी, हाई यील्डिंग एरिया, अभी दिखाऊंगा हाई यील्डिंग एरिया में लिखा है सुप्रीम कोर्ट, मैंने पूरा जुडिशरी भी नहीं लिखा है, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट लिखा है, सुप्रीम कोर्ट के नोट्स बना रखे हैं, राइट, ये ऋषभ भाई के नोट्स हैं, कहीं ऐसे नहीं कि किसी को उठा के दिखा रहे। तो हमने किया है ये काम, राइट, हमने प्रिपेयर किया है, हमने मेहनत की है, तब जाके बैक टू बैक प्रीलिम्स निकले हैं ना, आपको भी ये मेहनत करनी है, मेहनत से ही एग्जाम निकलेगा, राइट, रॉयल एंट्री नहीं, मेहनत करो, रॉयल एंट्री अपने आप हो जाएगी बाद में। फिर ये सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का एक कंपैरिजन कर लिया कि कहाँ कहाँ पे डिफरेंसेस हो सकते हैं, एंड वी आर डन। सिमिलरली ये फंडामेंटल राइट के नोट्स हैं, हर साल दो क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन फंडामेंटल राइट से आते हैं, इस बार भी आपने देखा कि रिट पिटीशन से क्वेश्चन आया, हर साल एक दो क्वेश्चन आपको मिलते ही हैं, सो एक बार आपने नोट्स बना के रख लिए, यू आर डन। सिमिलरली इफ़ यू लुक एट दीज नोट्स, देन ये नोट्स आपके कॉन्स्टिट्यूशनल नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज वाले, तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज व्हाट दिस पर्सन डिड इज, दिस इज रैंकर ऑफ 2022 जसकरण, ये हमारे SFG के स्टूडेंट थे, तो इनके बनाए हुए खुद के नोट्स हैं, ये पोस्ट कर दूंगा आज। किस तरीके से है ये, जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, जजेस ऑफ हाई कोर्ट, इलेक्शन कमीशन, इनको सिलेक्ट कौन करता है, क्या कमेटी होती है, रिमूव कैसे होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं कि नहीं होते हैं, टर्म कितनी रहती है, एक चार्ट में पूरा बना लिया, क्वेश्चन सॉल्व, चार्ट है ना, आसान है याद करना। तो जैसे ये वाला चैप्टर है, इसको पूरे को चार्ट्स में कन्वर्ट कर लो, कम से कम 10-12 चैप्टर हैं, ये एक चार्ट में कन्वर्ट हो गया आपका, टेक अ A4 शीट पूरा चार्ट बना के कन्वर्ट कर लो, अब उसको आप कितनी बार भी देख लो, अब उसको 40 के आप 80 बार देख लो और जाके टॉपर स्टॉक में बोलो कि मैंने तो 100 बार लक्ष्मीकांत रिवाइज की थी, आसान है, समझ आई बात। सिमिलरली जैसे ये वाला चार्ट बना हुआ है, इमरजेंसी के नोट्स हैं, है ना, वहाँ पे जो हमने दिखाया था आपको इमरजेंसी, दैट वॉज रिटन, दिस इज चार्ट फॉर्म में, दिस इज टेबल फॉर्म में, सो इमरजेंसी बनाओ, 3 जगह इमरजेंसी लिखो कौन कौन सी होती हैं, एंड देन जस्ट उसके बेसिस पे, अलग अलग पैरामीटर्स के बेसिस पे, जस्ट कीप मेकिंग द हाईलाइट्स। सब कुछ पोस्ट कर दूंगा आज अंडरस्टैंड UPSC टेलीग्राम चैनल पे, ज्वाइन कर लेना, शॉर्ट नोट्स बनाने शुरू करना, शॉर्ट नोट्स बनाओगे तो ही पॉलिटी इतनी अच्छी हो पाएगी कि 90% प्लस स्कोर करोगे, है ना, 32 में से अगर 30 के ऊपर स्कोर करना है या 30 स्कोर करना है, यू विल हैव टू डू दिस, आपको शॉर्ट नोट्स बनाने पड़ेंगे, तभी वो मल्टीपल टाइम रिवाइज होगा, क्योंकि इतने छोटे से स्टेटमेंट से क्वेश्चन पूछ रखा है, जैसे ये वाला स्टेटमेंट है, फॉर एग्जाम्पल लुक एट दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट इज अ स्टेटमेंट फ्रॉम लक्ष्मीकांत, बट इफ इट इज नॉट इन योर नोट्स, तो आपको पूरी लक्ष्मीकांत कैसे रटेगी, 1000+ 1000 पेजेस की लक्ष्मीकांत है मान लो, कैसे रटेगी पूरी। हाई यील्डिंग एरिया उठाना है, उसको शॉर्ट नोट्स में कन्वर्ट करना है, उसको बार बार दीवार बार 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 देखते रहना है, रिवाइज करते रहना है, करते रहना है, करते रहना है, करते रहना है, यू आर डन। अब आ जाए कहीं से भी स्टेटमेंट आप दिखाओ गलत करके, आई बात समझ, मेहनत, ठीक है, समझ आ गया। शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा आज, लेकिन खुद के बनाने हैं, सिर्फ सैंपल के लिए देखना, बाकी खुद के लिए बना, खुद अपने बनाना। चलो लेट अस लुक एट हाई यील्डिंग एरियाज फटाफट, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एनालाइज फ्रॉम अ लॉट ऑफ PYQs एंड अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस, ठीक है, सुनते जाओ। नाउ प्लीज़ अंडरस्टैंड, इसका मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ इतना ही पढ़ोगे, मैं आपको इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी बताऊंगा लक्ष्मीकांत के, टेलीग्राम चैनल पे बता दूंगा 25 तारीख से पहले, आपको वो चैप्टर्स ध्यान से ज़्यादा पढ़ने हैं, उन चैप्टर्स के अंदर भी ये पर्टिकुलर टॉपिक जो है, सब टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन आता है, तो जब आप वो चैप्टर पढ़ रहे हो तो आपका स्पेशल फोकस इन चीज़ों पर जाना चाहिए, दैट यू आर नॉट मिसिंग ऑन टू देम, बात समझ आई, तो यू आर नॉट मिसिंग ऑन टू देम। ये हाइल्डिंग एरियाज के लिस्ट है, फॉर एग्जाम्पल जैसे प्रियम्बल का चैप्टर है, वहाँ से कुछ कीवर्ड्स के मीनिंग पूछता है, और दूसरी चीज़ उसमें कौन से अमेंडमेंट हुए हैं, अमेंड हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं, और जुडिशरी ने उसके बारे में क्या कहा है, जुडिशियल इंटरप्रिटेशन क्या है, बस ये प्रियम्बल से आता है और कुछ नहीं आता। बट आपको प्रियम्बल का चैप्टर ऑब्वियसली पूरा पढ़ना है, लेकिन इन चीज़ों पर ध्यान ज़्यादा देना है, ठीक है। सिमिलरली ये तो चलो खैर, इसमें तो हैं कुछ थीम्स, इसमें भी फंडामेंटल राइट में थीम है, आर्टिकल 21 है, रिट है, थीम्स हैं फंडामेंटल राइट में, बट मैं वो थीम आपको दूंगा नहीं, बिकॉज दीज आर सो इंपॉर्टेंट दैट यू शुड रीड देम कम्प्लीटली। फंडामेंटल राइट, DPSP, फंडामेंटल ड्यूटीज़, इमरजेंसी पे आ जाओ, बहुत स्मॉल स्मॉल डिटेल्स हैं, एक बार नोट्स बना के छोड़ लो, बात खत्म हो गई। हर दूसरे साल एक क्वेश्चन आता है, लास्ट ईयर शायद आया नहीं, इस साल आने के चांसेस क्या पता बढ़ जाए, ठीक है। मैं कोई पैरेट प्रेडिक्शन तो कर नहीं सकता, है ना, पैरेट प्रेडिक्शन वाला सर तो हूँ नहीं मैं। ओके, देन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स, हाउ, दो चीज़ें होती हैं, कैसे होते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, है ना, कौन से उसके 3 तरीके हैं, एंड देन द इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स, ये भी पढ़ लो, इंपॉर्टेंट है, काम आता है। फर्स्ट अमेंडमेंट पूछता है ना बार बार, 9th शेड्यूल ऐड हुआ था, बार बार पूछता है, दिखाया मैंने आज ही,
42nd अमेंडमेंट इंपॉर्टेंट है, कुछ इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स पढ़ लो इनमें क्या हुआ था, और अगर अलग से भी नहीं पढ़ोगे, सो व्हेन यू आर रीडिंग योर लक्ष्मीकांत पे अटेंशन टू दीज अमेंडमेंट्स। बात समझ आ गई? सेंट्रल स्टेट रिलेशंस मैंने दिखाई दी आपको, लेजिस्लेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव फाइनेंशियल पावर्स में डिवाइड होता है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें, सबसे इंपॉर्टेंट सेंट्रल स्टेट रिलेशंस में। पार्लियामेंट स्टेट लेजिस्लेचर, पार्लियामेंट में मल्टीपल थीम्स हैं इंपॉर्टेंट है, जैसे स्पीकर हो गया, इससे क्वेश्चन आता है, मोशन से क्वेश्चन आता है ना, नो कॉन्फिडेंस, कट मोशन, फलाना मोशन, धमाका मोशन, मनी बिल, मनी बिल वेरी इंपॉर्टेंट, दिखाया मैंने अभी आपको, दो तीन साल पूछ लिया पिछले 5-7 सालों में नाउ, बट आपको पार्लियामेंट पूरा पढ़ना है, पार्लियामेंट के पूरे नोट्स कन्वर्ट करने हैं। आई कैन इवन शो यू, यहाँ पर शायद इसके कन्वर्टेड नोट्स हमने लगा भी रखे होंगे, आई विल मे बी सेंड देम टू यू इफ आई, फंडामेंटल राइट्स मैं देख के भेज दूँगा पार्लियामेंट के नोट्स मिल के, लेकिन आपको पार्लियामेंट के नोट्स बनाने हैं, बिकॉज इट इज सच अ वास्ट चैप्टर कि आप बार बार नहीं रिवाइज कर पाते इफ यू आर नॉट मेकिंग नोट्स आउट ऑफ इट, तो उसके नोट्स बनाने हैं। स्टेट लेजिस्लेचर के साथ बस कंपैरिजन बना लेना, जहाँ पे कुछ डिफरेंट हो वो लिख लेना, बाकी कोई जरूरत नहीं है, बाकी पूरा सब कुछ सेम होता है। इसलिए इन चैप्टर्स को क्या करना है, साथ में पढ़ना है। सिमिलरली प्रेसिडेंट और गवर्नर को क्या करना है, साथ में पढ़ना है। प्रेसिडेंट से क्या इंपॉर्टेंट है, उसके इलेक्शन, उसकी पावर्स, उसके फंक्शन, पावर्स मतलब जैसे डिस्क्रिशनरी पावर होती है, पार्डनिंग पावर होती है, यहीं से क्वेश्चन आएगा, दिस इज व्हाट द क्वेश्चन विल बी। बाकी क्या कर लो, कंपैरिजन पढ़ लो, जैसे क्या आ जाएगा, डिस्क्रिशनरी पावर के रिगार्डिंग इन दोनों का कंपैरिजन आ जाएगा, पार्डनिंग पावर के रिगार्डिंग इन दोनों का कंपैरिजन आ जाएगा, कंपैरिजन के रूप में पढ़ना है, सो प्रिपेयर देम टुगेदर। बात समझ आ गई? सुप्रीम कोर्ट मैंने बोली दी आपको, सुप्रीम कोर्ट से एक क्वेश्चन आना ही आना है, पक्का ही आना है, एक क्वेश्चन हर साल सुप्रीम कोर्ट से आएगा ही। साथ में हाई कोर्ट का कंपैरिजन पढ़ लेना, ऊपर अभी नोट्स में दिखाया था। देन लोकल बॉडीज, जिसमें से दो थीम्स बहुत इंपॉर्टेंट होती है, एक तो उनका स्ट्रक्चर कि भाई 3-tiered स्ट्रक्चर, कौन से स्ट्रक्चर पे कौन बैठता है, वेमेन रिजर्वेशन है कि नहीं है, सिस्ते रिजर्वेशन है कि नहीं, फलाना है कि नहीं, धमाका है भी नहीं, तो स्ट्रक्चर। और दूसरा पावर्स, इनको कौन सी पावर मिली हुई है, कौन सी डिवॉल्व कर दी गई हैं, कौन सी इनकी कंपलसरी पावर हैं, कौन सी इनकी ऑप्शनल पावर हैं, ये वाली चीज़ें, ये दो चीज़ें लोकल बॉडी से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, आती रहती हैं, ठीक है, स्कोप ऑफ वर्क इनका आता रहता है, पढ़ लेना जब ध्यान से पढ़ोगे लोकल बॉडीज़, इन टॉपिक्स पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़, एक चार्ट बनाओ, खत्म करो, आज पोस्ट कर दूंगा मैं जसकरण वाला चार्ट, बाकी खुद का बनाना है, खुद से मेहनत करनी है, दूसरे की चीज़ पर नहीं चलना है, कभी काम नहीं आएगी, खुद से मेहनत करो। एंटी डिफेक्शन लो, इंपॉर्टेंट चैप्टर, फिफ्थ एंड सिक्स्थ शेड्यूल, हर साल, हर दूसरे साल फिफ्थ सिक्स शेड्यूल से क्वेश्चन आता ही है, मैंने दिखाया है आपको, सर्च करके देख लेना, 2023 प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन आया है, 2019 या 20 में भी क्वेश्चन आया था, बार बार क्वेश्चन आता है। एक चार्ट बनाओ, प्रिपेयर कर लो, शायद मेरा खुद का बनाया हुआ होगा, आई विल स्कैन एंड शो यू कि किस तरीके से होता है। देन हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट, सबसे पहला चैप्टर, एक बार नोट्स बना के रखो, एक बार नोट्स बना के रखो, लक्ष्मीकांत स्पेक्ट्रम को मिला के नोट्स बना लो चाहो तो, यू आर डन विद इट, मेक नोट्स ऑफ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। हर साल क्वेश्चन आता है, इस साल भी आया था, रिमेंबर वो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कब बनाया, तो वो क्वेश्चन आप लक्ष्मीकांत से करो, मॉडर्न इंडिया से करो, फर्क क्या पड़ता है, आंसर होना चाहिए, दो नंबर आने चाहिए। देन बेसिक फीचर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इससे एक क्वेश्चन आ जा रहा है, क्योंकि थोड़ा सा थियोरेटिकल हो रहा है पेपर, कुछ क्वेश्चन थियोरेटिकल पूछता है, तो फेडरल सिस्टम में क्या कंपलसरी है, व्हाट इज द एसेंशियल फीचर, तो ये क्वेश्चन जो है बेसिक फीचर से आते हैं। समझ में आ गया? ये हाई यील्डिंग एरियाज हैं, लक्ष्मीकांत में यही सब चैप्टर्स भी हैं, इन्हीं चैप्टर्स को देख लेना, लक्ष्मीकांत में मैप हो जाएगा, स्टिल मैं आपको अलग से पोस्ट करके दे दूंगा कि इंपॉर्टेंट चैप्टर्स आपको कौन से पढ़ने हैं, ठीक है, क्लियर, वो पढ़ो, MCQs लगाओ, PYQs जिस तरीके से बताऊंगा उस तरीके से करो, यू आर सॉर्टेड, यू आर डन, कुछ करने की जरूरत नहीं, और NCERT के दो टेस्ट लगवा दूंगा, उसके ऊपर तो कुछ है ही नहीं। बात समझ आ गई? 90% स्कोर करोगे पॉलिटी में। कट ऑफ बढ़ाते हैं इस बार, मेहनत करते हैं, है ना, फोड़ते हैं इस बार नया। सो व्हेन ऑल ऑफ दिस इज गोइंग टू स्टार्ट, ऑब्वियसली फॉर पीपल हु डोंट नो, दिस इज द ये प्रीलिम्स लास्ट प्रीलिम्स प्रोग्राम ऑफ अंडरस्टैंड UPSC, इट इज़ कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट, दो मैं इस वर्ड को कहना पसंद नहीं करता हूँ, बिकॉज इट इज़ नॉट फ्री ऑफ कॉस्ट, इट कम्स विद अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क एंड अ लॉट ऑफ ट्रस्ट, सो आप हार्ड वर्क दोगे, ट्रस्ट दोगे, मैं अपनी तरफ से अपना एफर्ट दूंगा, ये ट्रांजेक्शन है इसमें, तो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट इसलिए मैं रिप्लाई भी नहीं करता हूँ जब कोई पूछता है कि फ्री है कि पेड है, क्योंकि फ्री इज़ नॉट अ राइट वर्ड फॉर सच समथिंग दैट इज सो बिग एंड सो वाइड एंड सो वास्ट। तो समझ में आ गई बात? दिस विल स्टार्ट ऑन 25th of December, इफ़ यू डोंट नो अबाउट इट, गो एंड चेक द प्लान वीडियो गिवन ऑन द चैनल, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, द एंटायर प्लान इज डिस्कस्ड, इफ़ यू आर हियर फॉर द फर्स्ट टाइम डू वॉच इट, दिस विल बी 150 days प्लान, इफ़ यू फॉलो दिस आई एम टेलिंग यू, यू आर गोइंग टू क्लियर प्रॉब्लम्स, अगर आप शांति से शिद्दत से फॉलो करोगे, अपना बेस्ट दोगे, मेहनत करोगे, यू आर गोइंग टू क्लियर प्रॉब्लम्स। बात समझ आ गई? ठीक है, और कुछ भी डाउट है, कुछ भी इशू है, पूछ लो कॉमेंट्स में, आई विल रिप्लाई, टेल मी इफ यू अंडरस्टूड हाउ टू प्रिपेयर पॉलिटी, टेल मी इफ यू आर गोइंग टू फॉलो द YPLP प्लान, कॉमेंट, इफ यू आर हेयर ड्रॉप अ कॉमेंट, आई विल टॉक टू यू, आई विल आंसर यू, आई विल रिप्लाई, आई विल रिएक्ट टू योर मैसेज, ठीक है, क्लियर, ऑल राइट, समझ में आ गया? सो लेट्स ब्रेक द हाइप, लेट्स क्रिएट होप अराउंड, लेट्स मेक दिस प्रीलिम्स द लास्ट प्रीलिम्स, ये प्रीलिम्स लास्ट प्रीलिम्स, मैं तो हूँ ही आपके साथ ये कन्वर्ट कराने में, दिस इज सत्यम जैन
साइनिंग ऑफ फॉर द मोमेंट, टिल वी मीट नेक्स्ट टाइम. जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर.